Students, we are doing chapter number 6, staffing. Now we're going to do recruitment in in-depth manner. As you know that recruitment is the second step of staffing. Now we have already discussed recruitment is a positive process in which prospective and capable candidates are just encouraged to apply for the vacant job in the organization. Thus we create a pool of capable candidates to select best out of it. Okay, now recruitment can be internal also and external also. When we fill the vacancy for the vacant job from within the organization only, then it is known as internal recruitment, whereas when we search the capable candidates from outside the organization, it is known as external recruitment. Now, when we talk about internal recruitment, there are two sources of internal recruitment: transfer and promotion. Now, transfer means shifting an employee from one department to another, one job to another, or from one shift to another, but it is having a same power, same position, same responsibilities, same authorities, no just change in any sort of compensation or payment. Such kind of thing is known as transfer. Okay, suppose if any person or any student has been transferred from C section to B section, at that time fees will be same, course will be same, attitude and mannerism expected is same. That is known as your transfer. Now, transfer also act as a tool of training also, because a person is trained in working in that department also and another department also in which he is being transferred. Again, sometimes transfer is also being done as a measure to avoid terminations of the employees. सपोज करो कोई स्टूडेंट बोलता है मुझे स्कूल समझ में नहीं आ रहा है, वो सेक्शन मुझे अच्छा नहीं लगता है, सर उसका क्या तो निकालेंगे, अच्छा आपको दूसरे सेक्शन में ट्रांसफर कर दिया जाता है. तो समटाइम्स इट इज बीइंग जस्ट टेकन एज अ मेजर टू अवॉइड ट्रांसफर्स एंड टर्मिनेशंस. ओके, एंड द नेक्स्ट वन इज योर्स, इट इज अ हॉरिजॉन्टल मूवमेंट ऑफ एम्प्लॉय. एम्प्लॉय इज नॉट गोइंग अपवर्ड, employee is not going downward, but he is being moved at the same place which is having the same power and position. That is why it is a horizontal movement of employees. Whereas when we are talking about promotion, there is an upward movement, upward vertical movement of the employees, which carries more rank, more power, more position, more facilities, more authority and more responsibility. Now when a person being promoted, it is having, or he is having, a great sense of loyalty and motivation towards his work and the organization. किसी इंसान के वर्क को देखते हुए जब अपन उसे प्रमोट करते हैं तो उसकी ऑर्गेनाइजेशन के प्रति लॉयल्टी और मोटिवेशन उसका बढ़ जाता है. एंड द नेक्स्ट वन इज, व्हेन अ पर्सन इज बीइंग प्रमोटेड, इट क्रिएट्स अ साइकोलॉजिकल इंपैक्ट अमंग द अदर एम्प्लॉयज ऑल्सो, दैट इफ दैट पर्सन कैन बी प्रमोटेड एंड इफ आई ऑल्सो वर्क हार्ड, आई कैन ऑल्सो बी प्रमोटेड टू अ हायर पोजिशन. ओके, सो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट इज देयर. अगर मेरे सीनियर का प्रमोशन हुआ है तो चेन ऑफ प्रमोशन नीचे वाले लेवल में भी चलेगी और मेरा भी प्रमोशन पक्का है. दैट काइंड ऑफ साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट इज बीइंग क्रिएटेड विद द हेल्प ऑफ प्रमोशन. सो वी हैव डन ट्रांसफर एंड प्रमोशन एज टू सोर्सेज ऑफ इंटरनल रिक्रूटमेंट. वी हैव डन इन ट्रांसफर, दैट इज देयर इज अ मूवमेंट ऑफ एम्प्लॉय एट द सेम लेवल, देयर इज नो चेंज इन पावर, पोजिशन, कंपनसेशन और पेमेंट. It is being used as a measure of tool of training also, because that person is trained to work in that department also and another department also in which he is being transferred. At the same time, it can also be used as a measure to avoid terminations. Okay, whereas promotion is being used to just create a sense of motivation and loyalty among the employees and is moved to a higher just status, higher power, higher position, higher rank, and there is a vertical upward movement, whereas in transfer there is a horizontal movement of employees. Here we have completed with sources of internal recruitment. Now we're going to do merits and demerits of internal source of recruitment. Now we're going to do merits of internal recruitment. First one, morale boosters. Now how it just boost up the morale? जब अपन काबिल लोगों की तलाश अपने ऑर्गेनाइजेशन में से ही करते हैं तो एम्प्लॉयज को एक अपॉर्चुनिटी मिलती है कि हाँ हमें अपॉर्चुनिटी दी गई. इट एक्ट एज अ मोरल बूस्टर फॉर द एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज. नेक्स्ट वन, इट्स वेरी इकोनॉमिकल टू सर्च फ्रॉम विद इन द ऑर्गेनाइजेशन. सपोज सर को कोई दो सब्जेक्ट टीचर्स चाहिए और एथनीस में से उन्हें ढूंढना हो तो इट विल बी क्वाइट इकोनॉमिकल. अदरवाइज सर हैज टू एडवर्टाइज द वैकेंसीज, हैज टू वेट फॉर द रिस्पॉन्सेज टू कम. इट विल बी क्वाइट कॉस्टली एंड लेंथी प्रोसीजर, बट ऑन द अदर हैंड इंटरनल सोर्सेज वेरी इकोनॉमिकल प्रोसेस.
कमिंग टू द नेक्स्ट वन फेमिलियरिटी, अगर हम ऑर्गेनाइजेशन के अंदर से ही काबिल लोगों की तलाश करते हैं तो हमें ऑलरेडी उसका वर्किंग पैटर्न, उसका बिहेवियर हमें पता होता है, तो दीज एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज आर क्वाइट फेमिलियर विद अस। नेक्स्ट वन इंडस्ट्रियल पीस, अंदर जो एम्प्लॉयज हैं वो अच्छे से काम करें, आप उन्हीं को अपॉर्चुनिटी दो और उन्हीं से आप इंटरनली रिक्रूट करोगे वैकेंसीज, द पीस ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन विल गोइंग टू प्रिवेल। नेक्स्ट वन इजी प्लेसमेंट एंड सिलेक्शन, द सिलेक्शन एंड प्लेसमेंट प्रोसीजर विल बी वेरी इजी इफ यू आर सेलेक्टिंग द एम्प्लॉयज फ्रॉम इंटरनली द ऑर्गेनाइजेशन, इंटरनल फ्रॉम द ऑर्गेनाइजेशन। नेक्स्ट वन टूल ऑफ ट्रेनिंग, we know already that transfer is one of the major source of internal source of recruitment and it act as a tool of training, so sometimes internal source of recruitment also act as a tool of training for the existing employees. Now we're going to do demerits of internal source of recruitment. What happens and what all are the demerits when we select the employees from within the organization? First one, limited choice, हमारे पास जितना ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ऑप्शंस अवेलेबल है हमें उनमें से कैंडिडेट को ढूंढना पड़ेगा, दैट इज व्हाई इट सफर्स फ्रॉम लिमिटेड चॉइस। सेकंड वन लैक ऑफ कंपटीशन, नाउ इफ ए एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय इज श्योर ऑफ कि मेरा प्रमोशन तो होगा ही, मेरा ट्रांसफर तो पक्का है, एट दैट टाइम देयर विल बी लैक ऑफ कॉम्पिटिशन अमंग द एम्प्लॉयज एज दे आर श्योर ऑफ देयर प्रमोशंस। नेक्स्ट वन स्टॉपिंग ऑफ इन्फ्यूजन ऑफ न्यू ब्लड, बाहर से यंग टैलेंट, फ्रेश टैलेंट, न्यू ब्लड कभी भी अपने ऑर्गेनाइजेशन में नहीं आ पाएगा एंड वी हैव टू वर्क विद दोस ओल्ड एंड एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज ओनली। नेक्स्ट वन चांसेस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, सपोज देर आर टू एम्प्लॉयज एंड दे बोथ हैव वर्कड हार्डर दिस ईयर बट वन इज बीइंग प्रमोटेड एंड अनदर वन इज नॉट, एट दैट टाइम देर कैन बी चांसेस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट अमंग द एम्प्लॉयज। नेक्स्ट वन इफेक्ट्स प्रोडक्टिविटी, फ्रीक्वेंट ट्रांसफर्स ऑफ द एम्प्लॉयज ऑल्सो अफेक्ट्स द प्रोडक्टिविटी ऑफ द एम्प्लॉयज। लास्ट वन नॉट सुटेबल फॉर न्यू एंटरप्राइजेस, नाउ इंटरनल इन द इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट वी आर सेलेक्टिंग द एम्प्लॉयज फ्रॉम विद इन द ऑर्गेनाइजेशन, बट वेन एम्प्लॉय एंटरप्राइजेस इज न्यूली बीइंग एस्टैब्लिश्ड एट दैट टाइम इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट इज नॉट एट ऑल पॉसिबल इन केस ऑफ न्यू एंटरप्राइजेस। सो हियर वी हैव कंप्लीटेड विद ऑल द डीमेरिट्स ऑफ इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट। थैंक यू।